एक एयरक्राफ्ट में सीढ़ियों से बोर्डिंग करते हुए या उसके इंजन के पास से चलकर निकलते हुए अक्सर एक बहुत तेज आवाज आती है। क्या है वो आवाज? कई लोगों का सोचना है कि वो आवाज इंजन से आती है, मगर इंजन्स उस समय बंद होते हैं। दरअसल वो ये आवाज है, और ये आती है विमान के लैंडिंग गियर से। ये आवाज ब्रेक फैंस की है, जो लैंडिंग के बाद प्लेन की ब्रेक्स को ठंडा करते हैं, जिनका तापमान 150 से 500 डिग्री तक जा सकता है, और पायलट्स को अगले टेक ऑफ से पहले उसको नीचे लाना होता है, जिसके लिए ब्रेक फैंस का प्रयोग किया जाता है। अब क्योंकि ये पहिए इंजन के पास होते हैं, तो ऐसा प्रतीत होता है कि ये आवाज इंजन से आ रही है। एविएशन से जुड़ी ऐसी विजडम के लिए लाइक, शेयर, फॉलो एंड सब्सक्राइब विंगस्टम ऑन यूट्यूब।